भारत का एक ऐसा मंदिर जहां भगवान को चढ़ाया जाता है मटन, चिकन और शराब। जी हाँ दोस्तों, भगवान शिव के इस रूप को चढ़ाया जाता है चिकन, मटन और शराब। इस मंदिर में भगवान शिव सात्विक, राशि और तामसिक तीनों रूपों में विराजमान हैं। यहाँ पर सर्दियों में बाबा के तीनों रूपों का विशेष श्रृंगार किया जाता है। पूजा पाठ करते समय रखा जाता है पूरा ध्यान। साफ सफाई से लेकर प्रसाद और चन्नामृत हर चीज का रखा जाता है खास ख्याल। पूजा या व्रत के दिनों में तो लोग भूलकर भी शराब या मांस को हाथ नहीं लगाते हैं। लेकिन अगर हम आपको बताएं कि भगवान शिव का एक ऐसा मंदिर है जिसमें नॉनवेज का भोग लगाया जाता है। महादेव के इस मंदिर में चिकन, मटन और मछली को प्रसाद के तौर पर चढ़ाया जाता है। मंदिर में यह सब किसी खास मौके पर नहीं बल्कि रोजाना होता है। आइए चलिए जानते हैं कि भगवान शिव का ऐसा अद्भुत मंदिर कहाँ है और यहाँ नॉनवेज का भोग लगाने के पीछे का असली वजह क्या है। उत्तर प्रदेश के काशी के वटुक भैरव मंदिर में भगवान शिव की वटुक रूप में पूजा होती है। भगवान के इस रूप को प्रसन्न करने के लिए भक्त नॉनवेज और शराब चढ़ाते हैं। इसके अलावा वटुक भैरव को बिस्किट्स, टॉफियाँ भी प्रसाद के रूप में भोग लगाई जाती है। मान्यता है कि वटुक भैरव को इन चीज़ों का भोग लगाने से लोगों की मनोकामना पूरी होती है। इस मंदिर में होती है तीनों रूपों की पूजा। इस मंदिर में भगवान शिव सात्विक, राशिक और तामसिक तीनों रूपों में विराजमान हैं। यहाँ सर्दियों में बाबा के तीनों रूपों का विशेष श्रृंगार किया जाता है। सुबह के समय शिव स्वरूप बाल बटुक को टॉफी, बिस्किट्स का भोग लगाया जाता है, यानी कि भगवान शिव के बाल रूप को पूजा किया जाता है। और दोपहर के वक्त में राशिक रूप में भगवान शिव को रोटी, दाल, चावल और सब्जी का भोग लगाया जाता है। इसके बाद शाम के समय में आरती के बाद भैरव स्वरूप भगवान शिव को मछली, मटन, चिकन के साथ साथ मदिरा यानी कि शराब का भी भोग लगाया जाता है। इतना ही नहीं बल्कि बाबा को प्रसन्न करने के लिए शराब से भरा खप्पड़ भी चढ़ाया जाता है। और इस मंदिर में लोगों की बहुत आस्था जुड़ी हुई है, इसीलिए यहाँ पर रोज भगवान शिव को हजारों भक्त आकर इन्हें रोजाना मटन, चिकन और शराब